दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है टॉप न्यूज़ दिल्ली एनसीआर हरियाणा में। आप देख सकते हैं ये सारा क्षेत्र जो है बुराड़ी से लगा हुआ क्षेत्र है। बुराड़ी क्षेत्र कहलाता है जो कि पुस्ता रोड है। बीच में एक रोड का ही गैप है और इधर की साइड आप देख सकते हैं कि पानी की मात्रा कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है। बहुत ज़्यादा पानी हो चुका है, लगभग 8 से 10 फुट से ज़्यादा पानी यहाँ पर भर चुका है। पानी का बहाव भी बहुत तेज़ है, बहुत स्पीड से चल रहा है।